idea. Yeah? It's okay, dear. Are you fine? Those hands and lights can't stop me. Come on, baby. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this. तो काफ़ी टाइम से हमने ड्रोन नहीं उड़ाया था। आज सोचा मैंने ड्रोन उड़ा लेता हूँ और देख लेता हूँ चार्जिंग है कि नहीं इसमें। सो चलिए अभी ड्रोन फ्लाई करते हैं। This high. चल आसिम चुप कर ये मैं चुप कर देंगे। Take two. So hello everyone, this is Fuzal Wara and welcome back to my YouTube channel FME Vlogs. एक और नया दिन, एक और नया व्लॉग। सो आज फाइनली एक स्पेशल डे मेरे लिए, क्योंकि मैं अपने खुद के पैसों से बाइक ले रहा हूँ और बाइक फाइनलाइज हो चुकी है और आज हम लेने जाने वाले हैं। हालांकि मैंने सेकंड हैंड से बाइक ली है क्योंकि अभी मैं इस पे यूज़फुल होगा और राइड्स पे कैसा रहता है एक्सपीरियंस वो सब के लिए मैंने सेकंड ली और उसके बाद सब कुछ यूज़फुल हो जाएगा और कंप्लीट हो जाएगा राइडिंग। उसके बाद हम नहीं लेंगे। सो आज सेकंड भी लिए बट थोड़ी अच्छी बाइक ली है, लोअर बाइक नहीं ली है हमने क्वालिटी और इसकी कंडीशन अभी वहाँ जाके देखेंगे कैसी है। हालांकि हमने और ये व्लॉग में हम बताने वाले नहीं है कौन सी बाइक है, सिर्फ उसकी थोड़ी थोड़ी झलक दिखाएगी। और अगले व्लॉग में शायद आपने देखी भी होगी वो बाइक, हमने देखी थी अगली बार जब मिर्ज़ापुर गए थे तब, और आपने भी देखी होंगी वो बाइक। सो आज वही बाइक लेने, थोड़ा थोड़ा वीडियो में दिखा दिया होगा आपको बाइक, पता नहीं वो देख लेना आप। और गाइस एक बात बता दूं, और यार आप लोग वीडियो को लाइक या डिसलाइक भी नहीं करते। अच्छा लगा तो लाइक करो, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक करो, बट कुछ तो करो। सिर्फ 2 सेकंड जाएंगे उसमें लाइक और डिसलाइक कर। यहाँ पे अपना वीडियो चल रहा है और ये हमारी भांजी है, वीडियो देख रही है मेरा। कैसा लगा मेरा वीडियो? कैसा लगा मेरा वीडियो? देखो ये दूसरा है। कैसा लगा वीडियो? इधर है, हमारे कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा, ठीक है। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक क्या बोले पब्लिक? थोड़ा जोर से बोल लाना। शेप किया तू भी बोल हाय हाय। तो फ्रेंड्स हमने बाइक तो ले लिया, अभी उसमें कुछ प्रॉब्लम या क्या है फॉल्ट, तो सब अभी दिखाने जा रहे हैं KTM सर्विस सेंटर में। और अगर कुछ भी फॉल्ट नहीं होगा और थोड़ा एक्सपेंस कम होगा तो हम वो ले लेंगे और बाद में हम फाइनल ब्लॉग बना देंगे। सो अभी बाइक में फाइनलाइज नहीं कर सकता, दिखा नहीं सकता कौन सी है। अभी मैं ले लिए, हालांकि निकल गए सर्विस सेंटर के लिए, बाद में आपको दिखाएंगे। तो बाइक फाइनलाइज हो चुकी है। सो सबसे पहले अब बाइक देखिए, उसके बाद में हम behind, looking for a better place, not to stay
alone. Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save us, so don't try, 'cause this time you crossed the line. तो अभी आप इसका साउंड देख लो। Funny how the tables turned. Didn't think I'd go this far, but here we are, the end. सो कैसी लगी बाइक? अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में कीजिए, अच्छे कमेंट्स भर दीजिए। और सॉरी मैं वीडियो में बहुत कुछ बता नहीं पाया बाइक के बारे में। अगले वीडियो में आई एम श्योर मैं आप सबको बता पाऊँगा सब कुछ। और मैंने सोचा है कि अभी प्रॉपर मॉडिफिकेशन यानी कि जो थोड़ा कुछ काम बाकी है वो हो जाने के बाद मैं प्रॉपर रिव्यू दूँ। सो कल हम जाने वाले हैं मिर्ज़ापुर, क्योंकि वो सब थोड़ा कुछ काम बाकी है। शोरूम पे बहुत ज़्यादा रेट होती है उसकी, सो वहाँ से लगवाएंगे शायद, तो जाएंगे और लगवाएंगे। और आपको भी दिखाऊंगा कल क्या क्या होता है और कितना एक्सपेंस होता है। और कल मैं उसकी प्राइस रिलीज़ कर दूंगा कि कितने में लिए, कहाँ से लिए और कैसे लिए। सो और KTM का कल सर्विस कराई, वो उसमें कितना एक्सपेंस हुआ, सो सब कुछ मैं कल व्लॉग में बता दूंगा। सो तब तक के लिए बने रहे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शुक्राना, अलविदा, माशा अल्लाह, टेक केयर एंड व्हाटएवर यू वांट टू डू माय लवली फ्रेंड्स।